नाउ वी विल डू अनुलोम विलोम प्राणायाम। आपके लेफ्ट हैंड की पोजीशन ये होगी, इंडेक्स फिंगर और थंब को अच्छे से ज्वाइन करेंगे टिप टू टिप। बाकी की 3 उंगलियों को एक साथ रखेंगे। ज्ञान मुद्रा। कीप इट ऑन योर लेफ्ट नी लाइक दिस। हाथ को सीधा करने की कोई जरूरत नहीं, इससे अननेसेसरी प्रेशर क्रिएट होता है, जल्दी डिस्ट्रैक्ट हो जाओगे। इसको रिलैक्स रखो। राइट हैंड की पोजीशन है, ये जो थंब है इसको राइट नॉस्ट्रिल पे, रिंग फिंगर को लेफ्ट नॉस्ट्रिल पे, और ये जो 2 उंगलियां हैं द इंडेक्स एंड द मिडिल फिंगर, इसको अंदर की तरफ रोल कर दो। सो अब जो फिंगर्स यूज हो रही हैं वो आपका थंब है और ये रिंग फिंगर है।